नमस्कार, आप देख रहे हैं नेक्स्ट स्पिरिचुअल और आपके साथ मैं हूँ रीना। शगुन और अपशगुन को लेकर कई मान्यताएं प्रचलित हैं। छींक के बारे में भी कई धारणाएं हैं। माना जाता है कि किसी शुभ काम के आरंभ में अगर कोई व्यक्ति छींक दे तो यह अपशगुन होता है। शगुन शास्त्र में छींक से जुड़े कुछ शगुन भी हैं। ऐसे में जानते हैं कि छींक कब कब शगुन और अपशगुन साबित होती है। शगुन शास्त्र के मुताबिक यदि घर से किसी शुभ काम के लिए निकलते वक्त लगातार छींक आए तो यह शुभ शगुन होता है। वहीं यात्रा के लिए निकलते वक्त दक्षिण या पश्चिम दिशा में से किसी के छींकने की आवाज़ सुनाई दे तो यह भी शुभ माना जाता है। इसके अलावा अगर दवा लेते वक्त छींक आए तो यह भी शुभ संकेत होता है। इस बात का संकेत होता है कि रोगी जल्दी ठीक हो जाएगा। अगर पश्चिम या उत्तर दिशा से छींक सुनाई दे तो यह भी शुभ शगुन होता है। इसे धन प्राप्ति का संकेत माना जाता है। वहीं अगर शमशान घाट पर छींक आए तो इसे शुभ माना जाता है। यात्रा पर जाते वक्त यदि कोई छींक दे तो अपशगुन होता है। ऐसे में कुछ पल के लिए रुक जाना चाहिए। अगर यात्रा पर निकलते वक्त बाईं ओर खड़ा व्यक्ति छींक दे तो यात्रा नहीं करना चाहिए। साथ ही यज्ञ, अनुष्ठान और विशेष पूजा के दौरान छींकना अपशगुन माना गया है। इसके अलावा उत्तर दिशा से किसी का छींकना अशुभ होता है। भोजन करते वक्त भी छींकना अपशगुन का संकेत होता है। आमतौर पर सर्दी जुकाम होने पर छींक आने पर शगुन या अपशगुन का विचार नहीं किया जाता। वहीं अगर सर्दी जुकाम न रहे फिर भी छींक आए तो इसका विचार शगुन या अपशगुन के तौर पर किया जा सकता है। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।